अगर आपका फोन एयरप्लेन मोड पे नहीं है तो आप रिस्क ले रहे हैं। जानिए क्यों। सिग्नल इंटरफेरेंस फोन सिग्नल्स कॉकपिट के कम्युनिकेशन और नेविगेशन सिस्टम्स को बिगाड़ सकते हैं। सेफ्टी एयरप्लेन मोड से फोन सिग्नल्स बंद हो जाते हैं, जो प्लेन की सेफ्टी के लिए बहुत जरूरी है। लीगल रिक्वायरमेंट हवाई जहाज के नियमों के हिसाब से टेक ऑन ऑफ और लैंडिंग के समय डिवाइसेस एयरप्लेन मोड पे होने चाहिए। बैटरी सेविंग एयरप्लेन मोड बैटरी बचाता है क्योंकि फोन बार बार नेटवर्क नहीं ढूंढता। कन्वीनियंस, आप एयरप्लेन मोड पे वाईफाई और ऑनलाइन एंटरटेनमेंट यूज कर सकते हैं। छोटी चीज बड़ी सुरक्षा, एयरप्लेन मोड जरूर ऑन करें।